हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं वाइट सॉस पास्ता। पास्ता बनाने के लिए हमें चाहिए चीज़, ऑलिव्स, ऑल पर्पस फ्लावर, सॉल्ट, चॉप्ड गार्लिक, ऑरिगेनो, रेड चिली फ्लेक्स, ब्लैक पेपर, butter, broccoli, yellow bell pepper, red bell pepper, corns, penny pasta and milk। अब हम गैस ऑन करके कढ़ाई में पानी लेंगे, इसमें पास्ता डालेंगे। अराउंड 2 टेबलस्पून हम रिफाइंड ऑयल डालेंगे, इससे पास्ता चिपकेंगे नहीं, खुले खुले बनेंगे। इसमें हम सॉल्ट ऐड करेंगे। अब हम इसे उबलने के लिए छोड़ दें और बीच बीच में चलाते रहें। पास्ता को पकने के लिए करीब 15 से 20 मिनट लगेंगे। 20 मिनट बाद पास्ता ऑलमोस्ट पक चुका है। अब इसे नाइफ की मदद से चेक करेंगे। अगर पास्ता इजीली कट हो रहा है तो इसे स्ट्रेन कर लें। अब हम एक कढ़ाई लेंगे। कढ़ाई में करीब 2 टेबलस्पून ऑयल डालेंगे। फिर हम वेजीज सौते करेंगे। आप वेजीज अपने मनपसंद ले सकते हैं, लाइक मशरूम, गाजर, शिमला मिर्च। इसे पकाना नहीं है, जस्ट 3 से 4 मिनट के लिए सौते करना है। अब हम इसे निकाल देंगे। एक कढ़ाई लेंगे और उसमें बटर डाल देंगे। जैसे ही बटर मेल्ट हो जाए, इसमें हम डालेंगे ऑल पर्पस फ्लावर। इसे अच्छी तरह से चलाएं। इसमें लम्प्स नहीं होने चाहिए। अब हम डालेंगे चॉप्ड गार्लिक। गार्लिक ऑप्शनल है। बटर और मैदा लाइट ब्राउन हो चुके हैं। इसमें हम डालेंगे दूध। मैंने फुल क्रीम मिल्क लिया है। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे, इसमें लम्प्स ना रहे। इसे चलाते रहें जब तक यह थिक नहीं हो। सॉस हमारा थिक हो चुका है। इसमें डालेंगे चीज क्यूब्स। आप चीज ग्रेट करके भी ले सकते हैं। चीज मेल्ट होने के लिए छोड़ दें।
चीज़ मेल्ट होने के बाद हम डालेंगे चिली फ्लेक्स, ब्लैक पेपर, ऑरिगेनो, इसे अच्छे से मिक्स कर लें। अब हम सॉल्ट डालेंगे। याद रखें हमने ऑलरेडी सॉल्ट पास्ता बॉईल करते वक्त डाला था, सो ध्यान से डालें। फिर हम सौते किए हुए वेजीज डालेंगे और इसे मिक्स कर लें। फिर हम डालेंगे इसमें बॉइल्ड पास्ता, इसे अच्छे से मिक्स कर लें। लास्ट में डाल रही हूँ ऑलिव्स। ऑलिव्स ऑप्शनल है। हमारा पास्ता अब रेडी है। इट्स रेडी टू ईट नाउ। So see you in the next video. Bye bye.